नमस्कार, मैं कल्पना मनोरमा, नई दिल्ली से। जन सरोकार मंच पर कविता जब बोलती है के तहत मैं आज अपनी कुछ कविताएं प्रस्तुत करूंगी, और बिना भूमिका बांधे मैं अपनी कविताएं यहाँ पढ़ती हूँ। पहली कविता का शीर्षक है प्रार्थना। प्रार्थना, तुम हो जाना घनीभूत जब देखना सत्य को बनते हुए प्रार्थी, लेकिन जब देखना चापलूसी को करते हुए प्रार्थना, तो बन जाना नदी के किनारे पड़े पत्थरों की तरह, जो दिखते हैं गीले किंतु होते हैं आत्मा तक निरे सूखे। हमारी छोटी छोटी सी कविताएं हैं। एक कविता का शीर्षक है भूलना। किसी वस्तु को भूलने भुलाने के लिए चाहिए चुटकी भर साहस और थोड़ा जिद्दीपन। किसी भी वस्तु को भूलने भुलाने के लिए चाहिए चुटकी भर साहस और थोड़ा जिद्दीपन। लेकिन किसी व्यक्ति की यादों को भूलने भुलाने के लिए भूलना पड़ता है जीवन के उतने अंश को जितना गुथा होता है उन यादों में, जो दोनों के पास होता है बराबर बराबर। अगली कविता रहेगी हमारी हम सीखेंगे। धकेलती रही बरसात हवा को, हवा बरसात को, न बरसात सूख कर पापड़ बनी न हवा भीग कर नदी। दोनों ने एक साथ रहकर भी बचाए रखा खुद को अलग-अलग और रहे संपूर्ण भी। किंतु ये क्या, हमारे पास जो सुख था मुट्ठी भर, दुख ने जैसे ही छुआ उसे वह बदल गया झट से दुख में। फिर हम टेरते रहे हवा, बादल, बरसात, नदी और पंछियों को, किंतु कोई नहीं बोला। अब हम सीखेंगे सभी के साथ रहकर भी खुद को अकेले अकेले पूरा बचाए रखना। अगली कविता है रेत होना। नहीं दिखाई पड़ती है हसिया, कटारी या तलवार दरिया के हाथ में। नहीं दिखाई पड़ती है हसिया, कटारी या तलवार दरिया के हाथ में, फिर भी वह काटता आ रहा है लगातार पत्थरों को महीन महीन सदियों से। दर्द के आगोश में रहकर भी नहीं निकलती है चीख पत्थरों के होठों से, भूल कर भी। क्या रेत होना इतना आसान है? अगली कविता का नाम है प्रयास। कि धरती ने जगह दी पेड़ को, कि धरती ने जगह दी पेड़ को, पेड़ ने चिड़िया को, चिड़िया ने आकाश को, मैं भी तलाश रही हूं जगह अपने लिए, मैं भी तलाश रही हूं जगह अपने लिए, मिलेगी कभी तो करूंगी प्रयास पेड़ बनने का। एक कविता है अच्छी माएं। अच्छी माएं कैसी होती हैं इस कविता में बताया जाएगा। बेटियों की नाराजगी की चिंता नहीं करती हैं अच्छी माएं। वे भविष्य की उधेड़ बुन में उधेड़ती रहती हैं जी भरकर अपने आप को। अच्छी माएं ऊपर ऊपर से लीप कर चिकना नहीं बनाती। वे बेटियों को पाथती रहती हैं कंडों उपलों की तरह, नहीं छोड़ती वे उनका एक भी कोना बिना थपका हुआ। इसके बदले में माओं को प्यार नहीं, मिलती है बेरुखी नाराजगी बेटियों की तरफ से। लेकिन वे फिर भी मरती रहती हैं अपनी ढोलक अंधे खटीक की तरह, लगन और मेहनत से। वे सोचती हैं, देखती हैं बहुत दूर तक। अच्छी माएं चाहती हैं जब बेटियां करें आरंभ पाथना अपना जीवन, तो बना सकें अद्भुत आकार अपनी गृहस्थी का।
अच्छी माएं डांटने से नहीं ज्यादा दुलराने से डरती हैं, क्योंकि अच्छी माएं कोयल नहीं बया होती हैं। अच्छी माएं कोयल नहीं बया होती हैं। अगली कविता का नाम है तुम्हारे बाद भी। सुनो स्त्री, क्योंकि हर स्त्री में होता है टुकड़ा भर पुरुष, हर पुरुष में होता है टुकड़ा भर, हर पुरुष में होती है टुकड़ा भर स्त्री। इस बात पर पक्का भरोसा रखकर और भरकर निडरता सांसों में, हे स्त्री तुम खिलो फूल भर, चलो रास्ता भर, बहो पूरी नदी भर, उगो चमकते सूर्य भर। इसलिए जब आए वक्त तुम्हारा अस्त होने का, तो तुम्हारे अपने हो सके नींद भर, तो तुम्हारे अपने सो सके नींद भर तुम्हारे बाद भी। बांस भर टोकरी से ये कविताएं थी। अब मैं कुछ कविताएं अपने नए कविता संग्रह नदी सपने से सुनाऊंगी आपको। अम्मा प्रतिदिन, एक माँ कैसे प्रतिदिन अपने बच्चों को देखती है, संवारती है। उस दिन की सुबह कुछ अलग थी, जैसे ही मैंने उसे छुआ, घूम कर उसने उठा लिया मुझे कंधों पर, जैसे अम्मा उठा लेती थी मालिश के बाद कान पकड़ अपने सिर के ऊपर। सबको लगता था अम्मा दिखाती हैं मुझे नानी का घर, सबको लगता था अम्मा दिखाती हैं मुझे नानी का घर। नहीं, अम्मा प्रतिदिन मुझे अपने से आगे बढ़ना सिखाती थी। अम्मा प्रतिदिन मुझे अपने से आगे बढ़ना सिखाती थी। अपनी तुलना मकड़ी से करती और रोज जीत जाती थी। अम्मा मकड़ी से खुद को बड़ा क्यों मानती थी, गेरुआ भोर से पूछा मैंने, तो वह भी बिन बोले मुस्कुरा पड़ी अम्मा की तरह। अगली कविता का नाम है गमले भर जमीन। दादी, नानी, माँ, सासू माँ, ये स्त्रियां नहीं, हमारी जमीनें थीं। दादी, नानी, माँ, सासू माँ, ये स्त्रियां नहीं, हमारी जमीनें थीं। अंदर से उर्वर, बाहर से बंजर, ये हमेशा अपनी जमीन तैयार करने में लगी रहीं, पर ऐसी जमीन तलाश नहीं पाई जिस पर उगा सकती अपनी इच्छाओं के गुलाब। ए हवा, ए चिड़िया, ए आसमां, ए बरसात, जो भी मुझे सुन रहा हो, कर देना खबर जरा उन स्त्रियों को कि हमने गमले भरी सही अपनी जमीन तैयार कर ली है। वे नहीं बो सकी जो फसलें, उन्हें हमने बोया है। उनकी अखोजी जमीनों का पता मिल चुका है हमें। उन्हें तसल्ली होगी हमारे होने में, क्योंकि जीने मरने से ज्यादा जरूरी है मुक्त होना। अब हम उन्हें मुक्त होते देखना चाहते हैं। अब हम उन्हें मुक्त होते देखना चाहते हैं। अगली कविता हमारे पहले का काव्य संग्रह कब तक सूरजमुखी बने से है, और इसका शीर्षक है आओ चलो। आओ चलो ऐसा करें अब जिंदगी को ढूंढ लें, आओ चलो ऐसा करें अब जिंदगी को ढूंढ लें, मुश्किलों को भूल कर कुछ गुनगुनाएं, रूढ़ियों को तोड़ धुन अपनी बनाएं। रेत भूलोगे तभी जल पाओगे, कंटकों के बीच में खिल पाओगे, तितलियों के संग उड़ नीले गगन को चूम लें। आओ चलो ऐसा करें अब जिंदगी को ढूंढ लें। बेवजह ही हौसलों को मत गवाएं, बेवजह ही हौसलों को मत गवाएं, खुरदुरापन हो अगर तो ठहर जाएं। दान पाने की न करना तुम प्रतीक्षा, कर सको तो स्वयं ही करना समीक्षा। हाथ में लेकर उजाले हर दिशा में झूम लें, आओ चलो ऐसा करें अब जिंदगी को ढूंढ लें। सम्मान से विश्वास को अपना बनाएं, सम्मान से विश्वास को अपना बनाएं, मुक्तियों में मुक्त होकर घूम आएं।
यदि पढ़े लिखना सही इतिहास लिखना, यदि पढ़े लिखना सही इतिहास लिखना, न्याय की दहलीज पर संतृप्त दिखना, है धूप अगहन की खिली आओ खुले में घूम लें, आओ चलो ऐसा करें अब जिंदगी को ढूंढ लें, आओ चलो ऐसा करें अब जिंदगी को ढूंढ लें। अगला गीत है, इसमें नवगीत है, अगला नवगीत है माँ के बूढ़े से बक्से में। माँ के बूढ़े से बक्से में बचपन वाला प्यार मिला है, माँ के बूढ़े से बक्से में बचपन वाला प्यार मिला है, देखी मैंने एक पोटली उसमें थी धुंधली सी गुड़िया, छोटा चकला बेलन चिमटा खुशी भरी रखी थी पुड़िया, मेरी नटखट सी बातों से पुलकित एक संसार मिला है, माँ के बूढ़े से बक्से में बचपन वाला प्यार मिला है। कह जाती है एक कहानी छोटी कुर्ती धानी रंग की, कह जाती है एक कहानी छोटी कुर्ती धानी रंग की, गीले बिस्तर की सुकुड़न में पाई खुशबू माँ के तन की, वहीं एक छोटे डिब्बे में, वहीं एक छोटे डिब्बे में मेरा मुक्ता हार मिला है, माँ के बूढ़े से बक्से में बचपन वाला प्यार मिला है। एक ताबीज पुराने सिक्के मेरी वर्षगांठ का धागा, एक माला जिसको जप माने कब कब क्या ईश्वर से मांगा, यादों की गठरी जब खोली, यादों की गठरी जब खोली, अलसाया इतवार मिला है, माँ के बूढ़े से बक्से में बचपन वाला प्यार मिला है, बचपन वाला प्यार मिला है। एक गीत है मन मेरे, और ये इसी किताब में है, कि मन मेरे तुम मौन रहना कुछ ना कहना, मन मेरे तुम मौन रहना कुछ ना कहना, रात रानी का महकना फूल बनना, हर कली का मधु लुटाना धूल बनना, क्या अनोखा जग बनाया है किसी ने, जन्म लेना चुभन सहना और मरना, मन मेरे तुम मौन रहना कुछ ना कहना, भोर में जगना जगाना दौड़ आना, देखना चलना समझ रथ मोड़ लाना, कंचनी मृग दौड़ता रहता है सरपट, समझ कर तृष्णा का झांसा छोड़ आना, बिन कहे सुनना समझना बात करना, फिर किसी निर्दोष को पत्थर न करना, राम अब आते नहीं दिखते धरा पर, भूल कर भ्रमजाल मन को माफ करना, व्यथित हो जीवन अगर तो सोच लेना, विगत जन्मों का किया पड़ता चुकाना, तीन का लेखा सदा चलता है क्रम से, जो किया पाया करो वह भोग लेना, मन मेरे तुम मौन रहना कुछ ना कहना, मन मेरे मौन रहना कुछ ना कहना। एक अंतिम गीत सुना के मैं अपनी वाणी को विराम दूंगी। इस शीर्षक का नाम है, इस कविता का नाम है संवेदना। कि मर गई संवेदना तो फिर अहम का क्या करोगे, मर गई संवेदना तो फिर अहम का क्या करोगे, बन गए पाषाण तो कैसे जियोगे, बन गए पाषाण तो कैसे जियोगे, सृष्टि में संवेदना पाषाण में पलती नहीं, हो जहां निर्वात कोई वायु गत करती नहीं, गगन की ऊंचाइयों पर पहुंच कर ही क्या करोगे, जिंदगी निर्बात में कैसे जियोगे, मर गई संवेदना तो फिर अहम का क्या करोगे, बन गए पाषाण तो कैसे जियोगे। कि महल दौलत गाड़ियों से हृदय तर होता नहीं, दूसरों की वेदना में क्यों मनुज रोता नहीं, तज दिए संबंध के सब मान बोलो क्या करोगे, दर्प के इस विजन में कैसे जियोगे, मर गई संवेदना तो फिर अहम का क्या करोगे, बन गए पाषाण तो कैसे जियोगे।
कि जिंदगी होगी अगर संवेदना ओ प्यार होगा, गुड़ यही संसार में मानव गले का हार होगा। यद नहीं उल्लास तो फिर वेदना का क्या करोगे, हवन करके स्वयं को कैसे जियोगे, बन गए पाषाण तो कैसे जियोगे। कि जो दिलों को जोड़ती संवेदना ही वह कड़ी है, मनुष्यता के भाल को उन्नत करे वह वो लड़ी है। द्वेष की सरिता समेटे इस जलन का क्या करोगे, तप्त मरुथल में कहो कैसे जियोगे। मर गई संवेदना तो फिर अहम का क्या करोगे, बन गए पाषाण तो कैसे जियोगे, बन गए पाषाण तो कैसे जियोगे। एक गीत और यहाँ बोल देती हूँ, और ये गीत राजधानी की नदी दिल्ली की यमुना नदी को देखकर मैंने इसको लिखा था कि राजधानी की नदी हूँ, राजधानी की नदी हूँ। सांवला था तन मगर मनमोहिनी थी, कल्पनाओं की तरह ही सोहिनी थी। अब न जाने कौन सा रंग हो गया है, बाघ पंजा ने कहाँ पर खो गया है। देह से अंताकरण तक आधुनिकता से लदी हूँ, राजधानी की नदी हूँ, राजधानी की नदी हूँ। पांडुरोगी हो गए संकल्प सारे, सोच में डूबे दिखे भीषम किनारे। काल सीपी ने चुराए धवल मोती, दर्द की उठती हिलोरे मन भिगोती। कौरवों के जाल जकड़ी बेसहारा द्रौपदी हूँ। दौड़ती रुकती न दिल्ली बात करती, रोग पीड़ित धार जल की सांस भरती। लहरियों पर नाव अब दिखती न चलती, कुमिदनी कोई नहीं खिलती मचलती। न्याय मंदिर में भटकती अनसुनी सी त्रासदी हूँ, राजधानी की नदी हूँ, राजधानी की नदी हूँ। कालिया था एक वो मारा गया था, दुष्टता के बाद भी तारा गया था। कौन आएगा यहाँ बंसी बजाने, कालिया कुल को पुनः जड़ से मिटाने। आस का दीपक जलाए टिमटिमाती सी सदी हूँ, राजधानी की नदी हूँ, राजधानी की नदी हूँ। बहुत बहुत आभार सरोकार मंच का, उन्होंने हमें अवसर दिया कि अपनी कविताएं आप तक पहुंचा सकूं मैं। बहुत बहुत धन्यवाद।